वेलकम बैक फ्रेंड्स। आज की वीडियो इलेक्ट्रिकल सर्किट जोन में थोड़ी सी इंटरेस्टिंग है। वॉशिंग मशीन के ऊपर है। वॉशिंग मशीन की लीकेज के ऊपर है। अक्सर आप अपने घर में वॉशिंग मशीन चलाते हैं, उसके नीचे जहां पर हमारा गियर बॉक्स चल रहा होता है, जहां पर हमारी बेल्ट लगी होती है, वहां से ड्रॉप्स गिरते हैं। वो ड्रॉप हमारे फ्लोर पर जो है स्लिपिंग का बाइस बनते हैं, या इसके अलावा लीकेज होती है, या हमारा सर्फ वाला पानी फ्लोर पर हमें शो होता है। इसको आप कैसे सोल्व कर सकते हैं? इसके लिए गियर बॉक्स मार्केट से इजीली मिल जाता है, जिसकी कॉस्ट होती है जो है हमारी 800 से लेकर 1500 तक होती है। मुख्तलिफ कंपनियों की वॉशिंग मशीन के लिहाज से होती है। मेरे पास जो है सुपर एशिया की वॉशिंग मशीन है। इसका गियर बॉक्स खराब हो गया था, जिससे क्या होगा, लीकेज, नीचे पानी की लीकेज होना शुरू हो गई थी। इसको मैंने घर में सोल्व किया। इजीली आप गियर बॉक्स मार्केट से लाएंगे, जिस साइज का लेके आएंगे उसी साइज का आप उसका जो मेन वाला जो जहां पर फूल लगता है वो आप लेके आएंगे, उसी साइज का लेके आएंगे। इसके अंदर मल्टी राउंड वाला भी होता है, 4 राउंड वाला भी होता है। ये आपने जाके चेक करना है। जब आप इसको खोलें, आप इसको खुद लेकर जाएं मार्केट में, ताकि उसी साइज का लेकर आकर नीचे 6 स्क्रू लगे होते हैं, उसको आप टाइट करेंगे और इजीली इसको रिप्लेस कर लेंगे। ऊपर से आप फूल को आप उतार के आराम से ये इजीली अपने घर में ये मेंटेनेंस कर सकते हैं। अगर आपकी वॉशिंग मशीन लीकेज करे तो आप इसको घर में इजीली सोल्व कर सकते हैं। मैं क्लिप के जरिए तमाम चीजें एक्सप्लेन करूंगा, ताकि आप अपने घर की वॉशिंग मशीन जो लीकेज कर रही हो उसको खुद सोल्व कर सकते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखें। एंड जैसे कि वीडियो में एक्सप्लेन किया, ये मेरे पास एक वॉशिंग मशीन है, सुपर एशिया कंपनी की है, और उसका मॉडल आ जाता है SA245 मॉडल आ जाता है। ये वॉशिंग और स्पिनर 2 मेथड पर ये काम करती है। अभी मेरे पास एक प्रॉब्लम क्रिएट हुई है, ताकि आप अपने घर में इस तरह की प्रॉब्लम देखी होगी कि ये जब चलती है तो नीचे से ड्रॉप्स, ये देखें फ्लोर के इसके ऊपर ड्रॉप्स आ रहे हैं, पानी निकल रहा है। इसकी क्या रीज़न होगी ये आपसे शेयर करूंगा। अभी इसके अंदर कपड़े हैं और इसको मैं वॉश कर रहा था, उस दौरान ये प्रॉब्लम क्रिएट हुई। ताकि मैं ऐसी व्लॉग से ऐसी वीडियो बनाता हूँ ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। फर्स्ट ऑफ़ ऑल जो है, इसकी बैक साइड पर आप जाएंगे, इसका भी मैंने कवर उतार लिया है। ये देखें, ये कवर उतार लिया, इसके 4 स्क्रू थे, इसको उतार लिया है। ये हमारी स्पिनर वाली मोटर है, ये हमारी वॉशिंग वाली मोटर है। इसके अंदर 2 मोटर इस्तेमाल की गई होती हैं। अगर 2 फायर वाली हमारी वॉशिंग मशीन है तो 2 टाइप की हमारी मोटर होंगी, एक वॉशिंग वाली होगी, एक स्पिनर वाली होगी। ये मेरे पास आ जाती है वॉशिंग वाली। ये देखें, इसके नीचे हमारे ड्रॉप्स गिर रहे हैं। ये जो ड्रॉप्स हैं, यही ड्रॉप्स हमारे फ्लोर पर शो होते हैं, जिससे हमारा पानी का लेवल भी कम हो जाता है। इसके अलावा हमारे स्लिपिंग भी हो जाती है, पाँव के साथ स्लिपिंग भी महसूस होती है, क्योंकि सरफ वाला पानी होता है। इसके अलावा ये हमारी मोटर है, इसको भी जला सकता है। इसके अलावा ये जो हमारी बेल्ट है, ये जो बेल्ट घूमता है हमारा, ये जो बेल्ट है, इसको भी ये लूज़ पैदा कर देता है, क्योंकि ये इसके साथ पुल्ली के साथ ज़्यादा कर इसकी पानी के ड्रॉप जो हैं ये बेल्ट को भी लूज़ कर देते हैं। ये 3 तरह की प्रॉब्लम क्रिएट करता है। ये जो वाटर है, अगर इस तरह की लीकेज आ रही हो, देखें ये लीकेज आपके सामने है, इस तरह की लीकेज आए तो हमारी मोटर जलने का अंदेशा है, हमारी बेल्ट लूज़ होने का अंदेशा है। इसके अलावा ये हमारी स्लिपिंग का और पानी के लेवल को कम कर देता है। अभी मैं इसको रिपेयर करके आपसे शेयर करूंगा, ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। फर्स्ट ऑफ़ ऑल, इसको चलाने के दौरान ये अभी तो इसका पानी का लेवल तरतीब से आ रहा है, और जब इसको चलाएँगे तो ये शावर की तरह आएगा। डियर फ्रेंड्स, मैं अभी इसको चला कर आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, मैं इसको जैसे ही चलाता हूँ और ये मेरी वॉशिंग मशीन जब चलती है तो ये देखें, इसका ड्रॉप जो है ये शावर की तरह आएगा। ये सेंटर में, जब ये बंद होती है सेंटर में आता है, जैसे ही ये चलेगी तो ये शावर की तरह 4 राउंड की तरह हमें पानी शो होगा। ये हमारी मोटर को भी लग सकता है, ये देखें ये मोटर को भी लग सकता है। इसके अलावा ये बेल्ट को भी लूज़ कर सकता है, वो हमारा पानी का लेवल को भी कम कर देगा। ये 3 तरह की प्रॉब्लम्स आती हैं। अगर ये स्टॉप हालत में हो तो पानी के ड्रॉप नीचे आएंगे, अगर ये चल रही हो तो ये राउंड शिमर में, ये देखें राउंड शिमर में पानी निकल रहा है। ये 2 तरह की प्रॉब्लम होती है पानी की। ये राउंड शिमर, अगर ये बंद है तो उस वक्त में ये नीचे आएगा, और अगर ये चल रही है तो ये राउंड शिमर में पानी मोटर को जाके टच भी कर सकता है, बेल्ट को भी लूज़ कर सकता है। इसके अलावा हमारे जो है स्लिपिंग का ज़रिया भी बनता है पानी का, फ्लोर ज़मीन पर निकलने से, और पानी का लेवल भी कम हो जाता है। अभी मैं इसको रिपेयर करके आपसे शेयर करूंगा, ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। डियर फ्रेंड, जैसा कि वीडियो में एक्सप्लेन किया, ये मेरे पास जो है वॉशिंग मशीन का, मैं फूल को खोलूँगा
और इसके मैंने स्क्रू को खोल लिया है, लूज़ कर लिया है। इसके बाद इसके नीचे जो है गियर बॉक्स लगा हुआ उसको खोलूँगा और इजीली इसको रिप्लेस करके आपको शो करवाऊँगा। ये जस्ट जो है बाज़ार से इसका गियर बॉक्स ईज़िली मिल जाता है, कम से कम जो मिल जाता है आपको 950-1000 के करीब ये ईज़िली मिल जाता है मार्केट से। अभी मैं इसका गियर बॉक्स आपको शो करवाऊँगा। डियर फ्रेंड्स, ये मैं कवर खोल लूँगा। कवर खोलने के बाद ये नीचे ये लैदा कर लूँगा। जैसे ये लैदा हो जाएगा, ये देखें इसको मैं लैदा कर लिया। डियर फ्रेंड्स, ये मैंने गियर बक्से को खोल लिया है। ये देखें इसको गियर बक्से को जैसे ही खोलेंगे इसके साथ 6 स्क्रू लगे होंगे जो बॉडी के साथ लगे हैं। इसको मैं खोल लूँगा। ये हमारी मोटर है, ये मोटर की पुल्ली होती है जिससे हमारी मोटर इसको घुमाती है। ये देखें इसके साथ हमारी बेल्ट लगी होती है, 27 नंबर या 28 नंबर बेल्ट लगी होती है। ये इसको घुमा रही होती है। जो अंदर वाला फूल होता है वो इसी वजह से घूमता है। और ये मेरा गियर बक्सा ख़राब हो चुका है। मैंने वीडियो में दिखाया था, यहाँ से लीकेज हो रही है। इसके अंदर जो सील्स है या इसके अंदर जो बुशेस हैं वो ख़राब हो चुके हैं। अब ये टोटल गियर बक्सा रिप्लेस होगा। मैं मार्केट से ये 1000 का लेके आया हूँ। ईज़िली आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं घर में भी। और इसकी बेल्ट को रिप्लेस करेंगे। जैसे आप बेल्ट खोलेंगे उसी तरह बेल्ट लगा देंगे। जिस तरह गियर बक्से को खोलेंगे उसी तरह गियर बक्से को लगा कर रेडी कर लेंगे। इस तरह आपकी वॉशिंग मशीन घर में जो लीकेज थी वो घर में आप सोल्व कर सकते हैं। इसकी जो लीकेज का मेन मसला यही होता है कि जब लोग ज़्यादा कपड़े इसके अंदर ऐड करते हैं या एक टाइम के बाद इसकी यहाँ से ये देखें लीकेज के अंदर प्ले आ चुकी है। देखें इसके अंदर प्लेयर आ चुकी है। ये देखें ये प्ले आने की वजह से क्या होगा कि हमारा जो पानी है वो स्टिल नहीं हो रहा, रुक नहीं रहा। वो क्या होता है जब ये चलती है यहाँ से हमारे लीकेज होती है। ये हमारा फूल वाला एरिया आ जाता है। ये हमारी पुली आ जाती है जहाँ पर हमारी बेड लगती है। ये हमारी मोटर के साथ लग कर इसको घुमाई जाती है। अभी मैं न्यू लेकर आया हूँ, इसको रिप्लेस करूँगा ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। डियर फ्रेंड्स, मैं आपको गियर बक्से के बारे में हार्ड देता हूँ। आप जब भी मार्केट में जाएं तो गियर बक्से को आपने ज़हन में रखना है कि इसके अंदर 2 टाइप के गियर बक्से होते हैं। एक होता है 4 राउंड वाला, एक होता है मल्टी राउंड वाला। ये देखिए मल्टी राउंड है। इसके अंदर चारों टाइप पर हमारी ये चूड़ीज़ बनी हुई हैं, ये यहाँ कट बने हुए हैं। इसके अंदर 4 टाइप के ये कट बने हुए हैं। ये जब भी मार्केट में जाएँ तो आप जो गियर बक्सा उतरा हुआ है आप वही लेकर जाएँ ताकि आपको जो गियर बक्सा ख़रीद रहे हैं उसमें आसानी हो। अभी मैं ये नया लेके आया हूँ। इसकी देखें सील प्रॉपर है, ये प्रॉपर सील है। जो मेरा उतरा हुआ है उसके अंदर ये देखें गैप आ चुका है, इसके अंदर प्लेयर आ चुका है चल कर भी, और एक टाइम के बाद ये ख़त्म हो जाती है इसकी सील। अब मैं इसको रिप्लेस करके आपको शो करवाऊंगा। मार्केट में जब भी आप गियर बक्सा लेने जाएं तो आपने इस चीज़ का ख्याल रखना है, जहाँ पर हमारा फूल आकर लगता है ये हमारा पुली वाला एरिया है, ये हमारा फूल वाला एरिया है जहाँ पर हमारा फूल लगता है, जहाँ पर हमारी वॉशिंग मशीन घूमती है, आपको अंदर जहाँ कपड़े डालकर उसको घुमाते हैं, ये वो वाला एरिया है। इस एरिया को आपने क्लियर करना है। यहाँ पर अगर ये इस टाइप का है तो आपने इस टाइप का लेके आना है। अगर 4 राउंड वाला है तो आपने 4 राउंड वाला लेके आना है। और मैं ये न्यू लेके आया हूँ, उसी कंपनी का, उसी मॉडल का, उसी साइज़ का मैं लेके आया हूँ ताकि मेरे लिए आसानी हो। ओनली 10 मिनट के अंदर आप इसके 6 स्क्रू लगा कर यहाँ पर बेल्ट लगा इसको रेडी कर लेंगे और मैं आपको चला कर चेक करवाऊँगा। ये बहुत ईजी है और आप घर में भी इसको रिप्लेस कर सकते हैं। वीडियो में लास्ट तक करें। डियर फ्रेंड्स, ये गियर बक्से का लगाने का यही तरीक़ाकार होता है। इसके 6 पॉइंट होते हैं। 6 जो है इसके स्क्रू लगा कर इसको आप मशीन के बॉडी के साथ लगा लेंगे। उसके बाद इसको बेल्ट लगाएंगे, इसके ऊपर हमारा फूल आ जाएगा और हम इसको ईज़िली नॉर्मल कंडीशन के मुताबिक इसको चला सकते हैं। डियर फ्रेंड, जैसे कि वीडियो में एक्सप्लेन किया, ये मैंने गियर बक्सा लगा लिया है। ये मार्केट से ईज़िली मिल जाता है। आपको मैंने इसकी हाउ नो दी थी। ये मार्केट से आप जाकर लेके आ सकते हैं। ये 800 से लेकर 1500 तक मुख्तलिफ कंपनियों के होते हैं गियर बक्से। क्योंकि मेरे पास ये एशिया की है वॉशिंग मशीन, तो ये मुझे 1000 का करीब मिला है और मैं इसको रिप्लेस कर लिया है। इस तरह का 4 साइडर आपके घर में होना चाहिए, इजी होता है। इसको आप थोड़ा सा उल्टा करके लिटाएंगे थोड़ी सी वॉशिंग मशीन को और इजीली आपका हाथ चला जाएगा। इसको आप टाइट करेंगे। टाइट करने के बाद आप इसको हैक कर लेंगे। हैक करने के बाद फिर आप मोटर को चेक करेंगे। ये मोटर है आपकी इजीली घूम रही है। इसके अंदर बेरिंग साउंड तो नहीं है, ये आप क्लियर कर लेंगे। अगर बेरिंग साउंड है वो भी आप यहाँ से खोल कर ईज़िली मोटर के बेरिंग रिप्लेस कर सकते हैं घर में। ये देखें इसके ये स्क्रू लगे हुए हैं, इसको आप यहाँ से खोल कर ये इसकी शाफ्ट को लैदा कर लेंगे और इसके बाद आप इसके बेरिंग घर में भी रिप्लेस कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेरी वीडियो होगी वो मैं बेरिंग के ऊपर बनाऊँगी। अगर बेरिंग आपके ख़राब हो जाए, साउंड पैदा कर रहे हो, आप कैसे रिप्लेस करते हैं, ये होगी। अभी मैं आपको इसको रेडी करके चेक करवाता हूँ। इसके साथ इसको रेडी करने के लिए आपको
26, 27 की बेल्ट लगती है, ताकि ये पुली के साथ जब लगती है और ये शाफ्ट के साथ लगकर ये रेडी हो जाएगी। जब ये रेडी होगी तो हमारी जो है फूल और हमारी वॉशिंग मशीन चलना शुरू हो जाएगी। मुख्तलिफ़ कंपनियों की बेल्ट साइज़ के लिहाज से डिफरेंट होती है। ये A26 की है। आपने जब ये चेंज किया, गियर बक्सा चेंज किया, उसी दौरान आपने बेल्ट ही नहीं लगानी है, ताकि इसकी थ्रो अच्छी हो जाए, इसकी वर्किंग अच्छी हो जाए। ये आपके ज़हन में चीज़ होनी चाहिए। जब भी गियर बक्सा चेंज करें, या आप इसकी जगह पर रूटर भी इस्तेमाल किया होता है लोगों ने, रूटर भी होता है, गियर बक्सा भी होता है। जब भी ये दोनों चीज़ों में से कोई चीज़ रिप्लेस हो तो आपने नई बेल्ट लगानी है, ताकि इसका रिस्पॉन्स अच्छा आए और ये काफ़ी लॉन्ग टर्म के लिए चल सके। अभी मैं इसकी बेल्ट लगा के रेडी करूँगा, रेडी करके आपको शो करवाऊँगा। उसके बाद इसका जो ऊपर वाला पोर्शन है वॉशिंग मशीन का फूल वाला, वो मैं रेडी करूँगा। उसके ऊपर स्क्रू लगा कर उसको रेडी करके आपको शो करवाऊँगा। फिर मैं इसको चला कर चेक करवाऊँगा। मेरी यहाँ से लीकेज थी, ये वाले हिस्से पर लीकेज थी, ये लीकेज मेरी ख़त्म हो जाएगी। ये मैं आपको शो करवाऊँगा इसके अंदर पानी डालकर, कपड़े डालकर, ताकि आपका ये जो कॉन्सेप्ट है ये क्लियर हो जाए। अभी मैं ये जो है बेल्ट लगा कर रेडी करता हूँ, फिर मैं फूल लगा कर आपको चेक करवाता हूँ। डियर फ्रेंड्स, ये मैं बेल्ट को इसके जो है गियर बक्से के साथ हैक कर लूँगा। ये मेरी पुली है और इसके साथ ये मेरा जो है गियर बक्सा है, इसके साथ लगाऊंगा। ये देखें, इजीली आप थोड़ा सा इसको आप घुमाएंगे तो ये बेल्ट इसके ऊपर चढ़ जाएगी। ये देखें, ये देखें, ये बेल्ट चल गई है। ये देखें, ये बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में काम करेगी। अभी मैं इसको चला कर आपको चेक करवाऊँगा, ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो और आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। डियर फ्रेंड, जब ये नीचे वाला एरिया आपका क्लियर हो जाए, उसके बाद आपने वॉशिंग मशीन का फ्रंट साइड पर आ जाना है, जहाँ पर हम कपड़े ऐड करते हैं। ये देखें, ये फूल है, इसके ये स्क्रू को टाइट कर लेना है। इसको रखकर आप इसको इजीली टाइट कर सकते हैं। आप जब इसको टाइट कर लेंगे, ये देखें, ये ओनली 5 मिनट के अंदर आपका ये तमाम चीज़ें रेडी हो जाती हैं। बेल्ट लग जाएगी, आपका वो गियर बक्सा लग जाएगा। उसके बाद आपने ये फूल लगा कर इसको रेडी कर लेना है। ये देखें, ये मेरा रेडी हो गया। अभी मैं इसको चला कर आपको चेक करवाता हूँ। फ्रेंड, मैं इसको चला कर आपको चेक कराऊंगा, ताकि आपके नॉलेज में ये तमाम चीज़ें क्लियर हो जाएं। ये मैंने इसको फूल लगा के रेडी कर लिया है और बेल्ट लगा के रेडी कर लिया। अभी मैं इसको ऑन करता हूँ। ये देखें, मैं इसको ऑन किया। ये वॉशिंग वाला एरिया है, ये नॉर्मल कंडीशन में वर्क कर रहा है, ये घूम रहा है और ये जो है 2 वे घूमना चाहिए। जो इसकी थ्रो है, मेरी वॉशिंग मशीन का 2 वे वाली है। ये देखें, 1 वे भी है, 2 वे भी है। अभी ये 1 वे चल गया, अब ये 2 वे चलेगा। ये नॉर्मल कंडीशन में वर्क कर रहा है। इसके बाद आ जाए इसकी बैक साइड। इसकी बैक साइड पर ये देखें, ये मोटर है, ये हमारा गियर बक्सा है। इन दोनों के सेंटर में बेल्ट लगी हुई है जो इसको चलाती है। अगर आपकी बेल्ट लूज़ है तो ये सही थ्रो नहीं करेगा। जब भी गियर बक्सा रिप्लेस करें तो आप नई बेल्ट लगाएं। नई बेल्ट लगाने से ये क्या होगा, इसकी लॉन्ग टर्म हो जाएगी, लॉन्ग टर्म के लिए चल जाएगी। ये गियर बक्सा मुख्तलिफ़ कंपनियों में जो वॉशिंग मशीन के अंदर गियर बक्सा भी इस्तेमाल किया गया है, किसी के अंदर रूटर भी इस्तेमाल किया गया है। इसके अंदर गियर बक्सा इस्तेमाल था, इसको मैंने रिप्लेस कर लिया। मेरी यहाँ से लीकेज थी, बार बार लीकेज होती थी। सर्फ जब का वो पानी नीचे फ्लोर पर आता था, जिससे प्रॉब्लम क्रिएट होती थी स्लिपिंग की। ये मेरी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। अभी मैं इसके अंदर पानी फिल करके आपको शो करवाऊँगा कोई लीकेज तो नहीं है, ताकि ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाए। ये पार्ट जो था ये गियर बक्से का था। आप जब भी गियर बक्सा रिप्लेस करें तो आपने ये बेल्ट और गियर बक्सा और इसके अंदर जो फूल है इसके नीचे आपने अच्छी तरह सिलिकॉन या स्मथ बॉन्ड लगानी है, ताकि आपकी मोटर और आपके जो फूल वाला एरिया है वो अच्छी तरह वर्क कर सके। अभी मैं इसके अंदर पानी फिल करके आपको शो करवाता हूँ, ताकि कोई लीकेज है वो आपकी क्लियर हो जाए। ये फ्रेंड, मैंने इसके अंदर पानी फिल कर लिया है। अभी मैं इसको ऑन करूँगा। ये देखें, ये मैंने ऑन कर लिया और ये मेरी वॉशिंग मशीन चलना शुरू हो गई है। ये 2 फायर है, 1 वे और 2 वे है। अब ये मेरी रनिंग पोजीशन में आ गई है। पानी फिल करके फूल मेरा रेडी है। उसके बाद इसकी बैक साइड पर आते हैं। इसकी जब बैक साइड पर आते हैं तो चेक किया जाता है कि मेरी यहाँ पर लीकेज थी, इस पोर्शन में मेरी लीकेज हो रही थी। गियर बक्से के बिल्कुल सेंटर में स्लो होती थी। जब ये चलती थी तो ये शावर की तरह आती थी। मेरी ये मोटर भी ठीक वर्क कर रही है, मेरा ये गियर बक्सा भी ठीक वर्क कर रहा है। ये 1000 के अंदर ये आप प्रॉब्लम अपनी सॉल्व कर सकते हैं घर में, और मैंने ये प्रॉब्लम अपने घर में सॉल्व की ताकि ये मेरा जो मसला था ये क्लियर हो जाए। ये जो पानी के जो फ्लोर पर आता था ये भी ख़त्म हो गया, लीकेज थी वो भी ख़त्म होगी। आप अपने घर में इस तरह की छोटे मोटे जो मसले हैं वो अपने घर में ही सॉल्व कर सकते हैं। ये देखिए, मेरी वॉशिंग मशीन नॉर्मल कंडीशन में वर्क कर रही है। मेरी वीडियो को इसी तरह लाइक कीजिए, मेरी वीडियो को इसी तरह वॉच कीजिए।
मैं इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो आपसे शेयर करता रहता हूँ ताकि आपके नॉलेज में इजाफा हो। थैंक यू।